हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे न्यूज़ चैनल टेक्निकल लर्नर में। आज हम करने वाले हैं अपने पुराने सीपीयू को अपग्रेड। और ये है हमारी पुरानी मदरबोर्ड की रैम जो लगभग 1.5 GB के करीब थी। ये है हमारा पुराना मदरबोर्ड और ये है हमारा पुराना कैबिनेट और पुराना एसएमपीएस जो लगभग 450 वाट का है। इसमें लिखा है 2011, जिससे आप पता लग सकते हैं कि बहुत पुराना है एसएमपीएस है। और ये है इसकी वायरिंग जो भी बहुत नाजुक स्थिति में। ये है हमारा पूरा कैबिनेट। ओवरलुक इसकी देखिए, बहुत पुराना हो चुका है ये। वैसे देख सकते हैं आप कितनी अजीब सी हालत हो चुकी है। इसको आज हम अपग्रेड करेंगे। पूरा ओवरलुक देखिए इसका। ये है हमारा नया मदरबोर्ड जो हम आज अपग्रेड करेंगे। इसमें हमने पहले हाइपर टेक्स्ट की एक फ्यूरी रैम लगा रखी जो 4 GB की है। और ये है इसका फ़ैन और इसमें AMD FX 6300 वाला प्रोसेसर लगा हुआ है। अब हम इस मदरबोर्ड को इस कैबिनेट में फिट कर रहे हैं। जब तक ये फिट हो रहा तब तक आप लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आपको ऐसी बढ़िया बढ़िया वीडियो आने वाले समय में मिलती रहे। तथा हमने कर लिया है इसको असेंबल। अब ये है इसकी एसएमपीएस से आने वाली पावर वायर और ये है सारी वायरें। ये सारी मैं आपको दिखा रहा हूँ। और ये पावर वायर को हम इस मदरबोर्ड में यहाँ लगाएंगे ताकि मदरबोर्ड को पावर मिल जाए। इस तरीके से हम इसको इस पर बिल्कुल अच्छे तरीके से पुश कर लेंगे और इस तरीके से एसएमपीएस में आने वाली पावर वायर लग चुकी है। और ये है 4 पिन, ये भी बहुत ज़रूरी होती है। इस पिन को हम यहाँ इस मदरबोर्ड में यहाँ लगाएंगे। ये भी लग चुकी है। ये है हमारा फ़ैन। बस अब आएगी आपकी ये केबल जो है यूएसबी की। यूएसबी आपको यहाँ दिख जाएगी। इसमें एक पिन मिस होती है, उस तरीके से आपको मिला के लगा देना है क्योंकि इसमें भी एक पिन मिस होगी और मदरबोर्ड में एक पिन मिस होती है। इस तरीके से लगा दें। अब आएगी हमारी दूसरी वायर जो होगी ऑडियो की। ये है वो ऑडियो की वायर। इस ऑडियो वायर में भी एक पिन मिस होगी, मदरबोर्ड में भी एक पिन मिस है। इस तरीके से ना ढंग से देख के मिला मिलू के लगा दें ताकि मदरबोर्ड की पिनें भी ख़राब ना हो। बाकी हमने सब कुछ लगा दिया है। अब सबसे इम्पोर्टेंट वायर्स हैं ये वाली वायर्स। सबसे इम्पोर्टेंट वायर्स है, अगर ये नहीं लगाएंगे आपका सीपीयू ऑन नहीं होगा। पावर वायर, रीसेट वायर, एलईडी, पावर एलईडी प्लस, सब वायर यही होती है। सबसे इम्पोर्टेंट वायर्स होती है, इन्हें बिल्कुल ध्यान से लगाएं। अगर आप गलत लगाओगे तो आपका सीपीयू ऑन नहीं होगा। सबसे पहले हम पावर वायर लगा देंगे। पावर वायर इसमें बने मदरबोर्ड में बना एक ग्राफ जैसा होता है, उसे उसके हिसाब से लगा दें। इसमें एक पिन खाली रहेगी, बस इस तरीके से इसे लगा दें। बस अब रही प्लस माइनस की एक वायर, इसमें लिखा होता है देखो। बस इन दोनों वायर को भी हम अच्छे से लगा देंगे। अगर आपको समझ ना आए तो मुझे कमेंट कर ले ताकि मैं इस पे स्पेशल एक वीडियो बना लूँ। बस इस तरीके से अब ये लग चुकी है ये वायर। बस अब हम इसमें एसएसडी लगाएंगे क्योंकि एसएसडी ज़्यादा फास्ट होती है हार्ड डिस्क के मुताबिक। ये है हमने ली है, परचेज़ की है ऑनलाइन जेब्रॉनिक्स की। और ये है साटा केबल भी हमने ऑनलाइन ही परचेज़ की है फ्लिपकार्ट से। अब इसको हम लगाएंगे। ये 128 GB वाली हमने ली है। इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए रखना है, बाकी स्टोरेज के लिए हम हार्ड डिस्क की इस्तेमाल करेंगे। बस इसमें अब देखना होता है। और इस साटा केबल में भी सांचा जैसा दिया था, एल जैसा बना होता है। इसमें बिल्कुल अच्छे से अंदर को डाल दें। और इस साटा केबल के दूसरे हिस्से में मदरबोर्ड में बने 4 साटा पोर्ट्स दिए होते हैं। इन 4 पोर्ट्स में किसी भी एक पोर्ट्स में देखकर मिलाकर बिल्कुल अच्छे तरीके से इस साटा केबल को प्लग इन कर दें। इस तरीके से लगा दिया। हम इन चारों में से किसी में भी लगा सकते हो। ये लगा दी है हमने पावर इसकी हो। अब लगाएंगे हम इसमें, बाकी सब कुछ लगा दिया। इसमें रैम सब कुछ हो चुका है। बस अब रह गया एसएसडी में पावर जोड़ना। बाकी हमने सब कुछ लगा दिया जैसे आप देख सकते हो। बस अब हम जोड़ेंगे इसमें पावर केबल जो एसएमपीएस से आएगी, जो एसएसडी को हम पावर देगी। इसमें भी ऐसा एल जैसा बना होता है, एल आधा पता नहीं क्या एल बनाया होता है इन्होंने। बस एल से एल जैसा मिला के अच्छे से इसमें डाल दें, लगा दें। अच्छे से फिट हो जाएगा ये। बस इस तरीके से इसे प्लग इन कर दें। बस हमारी ज़ेबरॉन एसएसडी अब मदरबोर्ड के साथ जुड़ चुकी है। बस इसको हम साइड में रख देंगे। अब हम इसमें वायरिंग करेंगे।
पावर के लिए। ये है हमारी VGA केबल, इसको भी जल्दी जल्दी हम फिट कर देंगे। बस इसे जल्दी जल्दी फिट कर देंगे। अब आई हमारी कीबोर्ड की वायर। ये है हमारी कीबोर्ड की वायर, इसे भी हम इसमें देख के बिल्कुल अच्छी तरह से लगा देंगे। अब है इसकी माउस की वायर। माउस की वायर भी हम देख के अच्छे से, ताकि इसकी पिन टेढ़ी ना हो, बिल्कुल सही से लगाएं देख के। हमने अब पावर ऑन कर ली है तथा साटा रीड हमें लाइट जलती हुई दिखाई दी है। मतलब हमारा ये मदरबोर्ड अच्छे से काम कर रहा है, पावर इसे मिल रही है। अब इसे हम ऑन करेंगे। ऑन जैसे ही किया हमने, वैसे देखो हमारा CPU फ़ैन चलना स्टार्ट हो गया। मतलब हमारा सारा काम सही से हो रहा है। ये देखिए हमारा CPU फ़ैन बिल्कुल अच्छे से वर्क कर रहा है, बिल्कुल अच्छे से ऑन हो चुका है। चलते हैं अब अपनी स्क्रीन पे। ये आ गया हमारे मदरबोर्ड का मॉडल नंबर। इस तरीके से आप घर में ही अपने CPU को अपग्रेड कर सकते हैं मेरे बताए गए टिप्स के अनुसार।